discussed all the characteristics of the periods and the groups. After that, a very little bit topic was rule likh lo, because sometimes we read all the chapter and the important things will sometimes we left. Write down advantages of, sorry, advantages se pehle likh lo is the merits of modern periodic table. We can say, but advantage of periodic table we will do in a separate way. Merits of modern periodic table. Modern. Same hai. Periodic table means as we are using as a teaching aid. Modern periodic table, that means jo Doberiner or Newland and Mendeleev ke baad jo now we are using, uske kya advantages. Periodic table consider as a teaching aid. Theek hai? There we had not written. The first merit, write down. It is based on the atomic number. Modern periodic table is based on atomic number. Atomic number of an element. It is based on atomic number of an element, which is the most fundamental property. Atomic number of an element, which is most fundamental property. ये मोस्ट फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ एन एलिमेंट है. पीरियोडिक टेबल इसके ऊपर बेस्ड है. दिस इज द एडवांटेज और द मेरिट. राइट डाउन द सेकेंड वन. राइट डाउन सेकेंड वन. इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड. इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड अंडरस्टैंड बाय It helps us to understand why elements are arranged in, yeah, why elements in a group show similar properties. It helps us to understand why elements are in a group show similar properties. By elements in a group show similar chemical properties and different groups shows different chemical properties. Elements show similar chemical properties and different groups show different chemical properties. Third, likho. It explains the reason for the periodicity of the element. It explains the reason for the periodicity What is the meaning of periodicity? Definition of similar chemical properties. After regular time, they are repeating themselves. It tells us why the elements stop talking. It tells us why elements, why properties of element are repeated. Mm-hmm.
properties of element are repeated after 2, 8, 18, 32. Tuen's clear formula, matlab it explains why these are having this kind of the electronic configuration. Yes, Tanya. Write down. Periodicity ki definition likho. Periodicity may be defined as the repetition of the similar repetition of similar properties of the elements placed in a group and separated by certain definite gap of atomic number. ठीक है, periodicity. certain definite gap of atomic number. Is it clear बेटे? अब इसके बाद last topic, that is the advantages of the periodic table. हाँ जी, advantages of the periodic table. Now we are not discussing the modern periodic table. Now we are saying advantages of the periodic table. अब periodic table बनाने से फायदा क्या हुआ है? What are the different मतलब advantages? हाँ जी, वो modern है. आपने पहले करा था डोबेरियन, फिर उसके बाद न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव, फिर मेंडेले, फिर मॉडर्न. मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के वो मेरिट्स या एडवांटेजेस थे. नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ द पीरियोडिक टेबल? सबसे पहले क्या है, इट इज द बेस्ट टीचिंग एड, है ना. अब आपके पास यहाँ पे पीरियोडिक टेबल बना हुआ है, द चार्ट, है ना. तो बट एक्चुअली इट इज हेल्पिंग यू, नो डाउट. इट्स अ वेरी स्मॉल बट इट इज अ टीचिंग एड इन केमिस्ट्री. Elements are arranged. We can easily see the elements' ki characteristics if we want to learn. If we want to see the characteristic by seeing the periodic table, we can easily come to know. ठीक है, पहला point लिखो. It is the best teaching aid. Modern periodic table. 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 टेबल प्रोडक्ट टेबल बनाने का पर्पस क्या है? इट इज हैंडी है, आप कहीं भी लेके जाके उसको एज अ टीचिंग एड यू कैन यूज इट. ठीक है, मॉडर्न जो है वो सारे टेबल्स के साथ चल रहा है कि डोबेरियन के क्या ड्रॉबैक्स थे, न्यूलैंड के क्या थे, देन मेंडेलीव के क्या थे, इसके कोई भी ड्रॉबैक नहीं है बिकॉज नाउ दिस टाइम वी आर यूजिंग द मॉडर्न प्रोडक्ट. उसी में आता है बट दिस इज एक्चुअली द टीचिंग एड. अरेंजिंग क्यों करी हमने, पीरियोडिक टेबल डोबेरियन ने शुरू क्यों किया, व्हाई दे स्टार्टेड, व्हाई दे अरेंज द एलिमेंट्स इन अ पर्टिकुलर ग्रुप्स ऑफ द पीरियड्स, व्हाई दे आर स्टार्टिंग, दैट इज द पीरियोडिक टेबल. मतलब उसकी शुरुआत क्यों हुई, पीरियोडिक टेबल बनाया क्यों गया. ठीक है, वो तो क्या, ड्यू टू द एटॉमिक नंबर, ड्यू टू द एटॉमिक नंबर दैट इज हैविंग द वन पोजीशन. राइट डाउन, इट इज द बेस्ट टीचिंग एड. Best teaching aid. Second, likho. It made the study of chemistry systematic. Systematic and easy. ठीक है, इट इज इजियर टू रिमेंबर द प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स.
We can easily remember the properties of element by seeing the position in the product table. अगर हम उसकी position देखते हैं तो we can easily tell कि these are the metals, these are non-metals, these are noble gases. ठीक है, that is easy. What is the second point? Make the chemistry systematic and easy. Because अगर घर में भी if we want to see pulses, we are keeping it in separate place, vegetable separate place. When we need, we can easily identify. तो same elements को एक systematic और easy way में arrange कर. ठीक है, टीचिंग एड है, हैंडी है, यू कैन टेक इट एनीवेयर टू लर्न इट और टू स्टडी. ठीक है, एक पॉइंट और लिख लो. द टाइप ऑफ कंपाउंड फॉर्म्ड बाय एन एलिमेंट कैन बी प्रिडिक्टेड. द टाइप ऑफ कंपाउंड फॉर्म्ड बाय एन एलिमेंट can be predicted by its position. Can be predicted by its position. This is what all about the periodic classification of elements. Okay. जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल दैट इज गिवन बाय द मोस्टली उसमें तो कोई इंटरफेयर नहीं करा इन द लैथन एंड एक्टिनाइट सीरीज आर डेवलपिंग. अगर वो न्यू बन रहे हैं बट दे आर नॉट इंटरफेयरिंग इन द मॉडर्न चलो मुझे रैंडम क्वेश्चन जरा एक तो बताओ. फाइंड आउट द ग्रुप एंड द पीरियड ऑफ द एलिमेंट विद एटॉमिक नंबर 12. प्रीक्षित एक मिनट, प्रीक्षित सुना था कल. हाउ वी कैन आइडेंटिफाई, हाउ वी कैन फाइंड इट आउट इन विच पीरियड और इन विच ग्रुप इट बिलोंग्स बाय सीइंग द एटॉमिक नंबर और बाय इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. हाँ जी बोलो बोलो. हाँ नहीं तू अच्छा एटॉमिक नंबर 12 है तो व्हाट इज एटॉमिक नंबर 12 तो व्हाट इज इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2a. अब ये किस पीरियड को बिलोंग करता है और किस ग्रुप को करता है. पीरियड तीन है ना, थर्ड पीरियड ग्रुप सेकंड. ठीक है, इट बिलोंग्स टू द पीरियड थर्ड एंड द ग्रुप इज सेकंड. थ्री है तो 13. आई टोल्ड यू 3 से 12 नहीं करने हमने. हाँ जी यहाँ पे प्रेक्षित अगर कोई है 2, 8, 3, 2, 8, 4. ठीक है, तो दीज आर नॉट थर्ड और फोर्थ ग्रुप नहीं है. 3 to 12 में जब मैंने पीरियोडिक टेबल बनाया था आई हैड रिटन लाइक दिस. तो ये 13, 14. ठीक है, मेक श्योर ये याद रखना. 3 से 12 व्हेनेवर आई टोल्ड यू टू मेक द पीरियोडिक टेबल वहां मैं इसको क्रॉस लगाती थी. तो अगर लास्ट में 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है देन इट then it belongs to the 13 group, 14 group. ठीक है, और अगर कहीं पे ये है या ये है in which group it belongs? किस group को? जिसको नहीं समझ आ रहा समझ. यहाँ पे कितने नंबर? 2 means एक शेल कंप्लीट हो गया. ठीक है, 2, 3 फर्स्ट शेल में. तो ये कहाँ पे जहाँ पे शेल कंप्लीट हो गया तो ये 2 नहीं है. वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमें ग्रुप नंबर बताते हैं, इसका तो कोई है ही नहीं है. ये तो शेल कंप्लीट है. वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं जो खाली पड़े हैं. ठीक है, ये कंप्लीट है. तो कंप्लीट वाले कौन से करे थे? नोबल गैस. 18 ग्रुप के शेल सारे कंप्लीट है. 2a पहले शेल में 2, दूसरे में a. तो ये भी कौन सा है? 18 ग्रुप. ठीक है, 2 देख के ध्यान में कंफ्यूज मत होना कि 2 ग्रुप लिख दो, वो 18 ग्रुप को बिलोंग करता है.
नेक्स्ट क्वेश्चन बैठ जाओ बच्चे. हाँ उसका फर्स्ट पीरियड उसका सेकंड पीरियड. By seeing the members, you can say period, and by seeing the valence electron, you can tell the group number. The atomic number of element is 15. आप बताओ क्वेश्चन. Atomic number of element is 15. ठीक है. Identify the position in terms of group and period. 15 है. Please उसको कोई मत बताओ. 15. We are here to revise the things, so don't help other each other. आपको मैंने क्या बताया था? 15 है. हाँ जी क्या बताया था? पीरियड कौन से होते हैं? जैसे हम क्लास में पीरियड लगाते हो सो रहे हो परिजोर के. ठीक है. असेंबली टाइम पे व्हेन वी आर स्टार्टिंग तो मेरा ग्रुप वी आर स्टार्टिंग. पीरियड्स में मोस्ट प्रोबेबली कोई कैसे बैठा है? वेरी बैड. 5-10 मिनट लगा लो. आई विल रिवाइज इट. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन. एन एलिमेंट पी एटॉमिक नंबर 20 ठीक है रिएक्ट्स विद एन एलिमेंट क्यू एटॉमिक नंबर 17. आप बताओगे सेकंड लास्ट बेंच. सोचो एंड बताओ. एटॉमिक लिखो अपनी कॉपी में. एटॉमिक नंबर एक एलिमेंट है उस एटॉमिक नंबर 20 एंड सेकंड इज पी जो है एटॉमिक नंबर 20 क्यू है 17 टू फॉर्म अ कंपाउंड. राइट द पोजीशन ऑफ पी एंड क्यू इन द पीरियोडिक टेबल. ये पी ये क्यू इनकी पोजीशन बताओ इन द पीरियोडिक टेबल. पहले तो व्हाट यू विल से. अब इसमें जहां पे कंफ्यूजन होना नव्या वहां पे यू विल राइट डाउन द बोथ द थिंग्स. अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है? राइट डाउन दे वर सेइंग आंसर द फॉलोइंग. राइट द पोजीशन ऑफ पी एंड क्यू इन द मॉडर्न पीरियोडिक टेबल एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ द कंपाउंड फॉर्म्ड बाय पी रिएक्ट्स विद क्यू. तो पी क्या है पहले? हाँ जी पोजीशन में पीरियड और ग्रुप दोनों बता दो. ठीक है. पी 20 मींस 2 8 8 2. ठीक है. तो भाई व्हाट वी विल राइट. क्यू बिलोंग्स टू द फोर्थ ग्रुप फोर्थ पीरियड एंड सेकंड ग्रुप एंड दिस वन देन इट बिलोंग्स टू द थर्ड पीरियड एंड ग्रुप 17. व्हाट इज द कंपाउंड फॉर्म? क्योंकि इसकी वैलेंसी 2 पॉजिटिव होगी इसकी नवे ओके है ना. तो फॉर्मूला विल बिकम पी क्यू नहीं लिख सकते हैं. डोंट डू दिस. नेक्स्ट क्वेश्चन. लिथियम सोडियम एंड पोटेशियम आर प्लेस्ड इन अ वन ग्रुप. लिथियम सोडियम पोटेशियम आर प्लेस्ड इन वन ग्रुप on the basis of similar property. List three similar properties of these elements. Alkali metals, lithium, sodium, potassium. Which rhyme we had done in this case? Okay. If they are asking you same question, they are saying lithium, sodium, potassium. They are particular in a similar group. में पढ़े हैं. Write down the chemical properties. एक question लिया गया. But are the chemical properties similar chemical properties? These all are metals, yeah, alkali metals. Second, they all have the one valency plus one valency or nahi. We will not write this thing. Mainly likhoge, they are having plus one valency, they are alkali metals, they are formation of oxide, they are all are basic in nature. ठीक है. After that, they are asking you write other three elements. हाँ अदर थ्री एलिमेंट्स देन व्हाट वी विल राइट डाउन. लिथियम सोडियम पोटेशियम तो हमें पता है. उसके नीचे क्या किया हमने? रूबी आरबी रुबिडियम सीएस एफआर. ये वाले चार करनी है बेटा. दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू फोर ग्रुप करनी है.